हेलो गाइस, वेलकम टू नो होम्योपैथी। और आज मैं आपसे एक मेडिसिन डिस्कस करूंगी जो है जिंजिबर ऑफसिनेल। तो हमें इसका सबसे पहले ये पता होना चाहिए जिंजिबर दवाई बनी किससे है। तो ये अदरक जो होता है उससे ये दवाई बनी हुई है। और जो अदरक है उसको हमें बताया जाता है कि डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है और एक ये जो रेस्पायरेशन है उसके लिए बहुत अच्छा होता है। तो अगर हम इसकी बात करें कि इसका क्लिनिकल एक्शन कहाँ कहाँ है, तो वो रेस्पिरेटरी सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम पे बहुत अच्छा एक्शन परफॉर्म करती है। और इसका कुछ हद तक जो बहुत अच्छा इफेक्ट भी होता है वो हमको यूरिनरी सिस्टम पे भी देखने को मिलता है। तो आज मैं आपसे इन 3 सिस्टम के बारे में ही बात करूँगी इस दवाई के। तो सबसे पहले इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसमें एक्शन कहाँ कहाँ है। देयर इज एक्शन ऑन द डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट एंड द रीनल फंक्शन। सो देयर इज अ सीजेशन ऑफ द रीनल फंक्शन सीज्ड आउट हो गए हैं। तो इसका इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर सप्रेशन ऑफ द यूरिन है टाइफाइड के बाद, कंप्लीट सीजेशन ऑफ द यूरिन है टाइफाइड के बाद, तो हम जिंजिबर बहुत अच्छी मेडिसिन मानते हैं। देन अब मैं आपको एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ बता रही हूँ। कुछ लोग जो होते हैं उनको खरबूजा खाने के बाद दिक्कत हो जाती है, या फिर अगर वो गंदा पानी पी लेते हैं तो उसके बाद उनको कंप्लेंट्स अराइज हो जाती हैं। तो अगर जिंजिबर वर्ड है और हमें ये 2 चीज़ें मिल रही हैं, हमें ये याद ही रखना है कि खरबूजे से दिक्कत है और इम्प्योर वाटर से दिक्कत है। क्योंकि देखो, आर्सेनिक भी ऐसी कंडीशंस में काम आती है कि पानी से कोई दिक्कत हुई, बट देयर इज़ नॉट स्पेसिफिकली रिटन कि वहाँ पे इम्प्योर वाटर से दिक्कत है। तो ये 2 चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। देन देयर इज़ फ्लैचुलेंस, बहुत ज़्यादा फ्लैचुलेंस होती है एंड देयर इज़ रम्बलिंग एंड ग्रेट थ्रस्ट। अगर स्टमक में पेशेंट ये बोलता है कि भारी भारी महसूस हो रहा है, उसको एसिडिटी भी हो रही है और उठने पर उसको ऐसे रम्बलिंग ऑफ द फ्लैटस होता है, तो हम इस दवाई के बारे में सोच सकते हैं। एंड देयर इज़ पेन। पेन कहाँ पे होता है? पिट ऑफ द स्टमक टू अंडर स्टर्नम। और खाने के बाद ये दिक्कत ज़्यादा हो जाती है। पेशेंट यही बोलता है कि यहाँ पे इसको जो स्टर्नम है उसके नीचे इसमें दर्द होगा। अगर बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि पेशेंट को इम्प्योर वाटर पीने की वजह से अगर डायरिया है तो जिंजिबर बिल्कुल रिमार्क्ड रेमेडी है। अब इसमें क्योंकि सीजेशन ऑफ द यूरिनरी सिस्टम हो गया है, देयर इज़ अ फ्रीक्वेंट डिज़ायर टू मिक्चुरेट एंड द स्टिंगिंग बर्निंग इन दी ऑर्फिस। तो देखिए, मेरे को तो आपको एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये बतानी है कि अगर जिंजिबर मेडिसिन है तो आपके दिमाग में एक तो एलिमेंट्स आने चाहिए इसके, खरबूजे से और गंदा पानी पीने से। ये 2 एलिमेंट्स आपके दिमाग में आने ही चाहिए। और उसके बाद ये जो है ये बहुत अच्छी मेडिसिन है हमारे ये जो GIT है उसके लिए, कि अगर डायरिया हो रहा है इम्प्योर वाटर से। और रेस्पिरेटरी सिस्टम का ये सिम्टम आ जाता है कि अगर होर्सनेस है और एस्थमा जो है दैट इज़ अ वर्स इन द मॉर्निंग, तो और उसमें दम घुट रहा है पेशेंट का और विदाउट एंजाइटी एस्थमा है, तो हम रेस्पिरेटरी सिस्टम में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दैट्स ऑल अबाउट दी जिंजिबर। और बाकी इसमें कुछ और कुछ आपको इधर उधर जाके देखने की ज़रूरत नहीं है। सो दैट्स ऑल अबाउट। इफ़ यू लाइक इट एंड सब्सक्राइब द चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग नो होम्योपैथी।